राम राम भाई, कैसे हो तुम सब लोग? और सब बढ़िया? कहाँ हो रहा है आगे? तो यार हम जा रहे हैं अभी डेयरी पे थे दूध लेने। तो तुम्हें दिखाऊं मैं कहाँ है अपनी डेयरी। गोला डेयरी के पास है, चलो। सिस्टम तुम्हारो बेड़ी आराम करो सो गड़ना देते भेज किसे ने दो नंबर की जो काम करो सो पूरी भी से तेरे दिल का बड़ा खाना सब हो जाएगा साइड में कड़ी लगदा है मेरे पानी का मजा निकले और चोपड़े ते तेरे ऊपर नूर का सदानी है दा तू आज वाली चीज़ ना जा मिटे और चोपड़े ते तेरे ऊपर नूर का सदानी है दा तू आज वाली चीज़ ना जा मिटे मठरा रही है, चिल्ला रही है जुई अरे कोई सी लात मत मारी यार। राम राम भैया। चलो भाई, देख रहे हो? अरे भैया